जाए वापस, थोड़ा सा अपनी साइड पे हो जाए, बस ठीक है यार। हाँ जी, किधर से जाएंगे घूम के अब? इधर से कर लेंगे आगे वही कचरा है। ऊपर से कोई रास्ता बताया तो इधर कितने जाए? आप तू ना कोई जगह आ गया ना पैकेट ਤੁਹਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਰਿਹਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕਰ ਰਿਹਾ।